बहुत सारे लोगों को लगता है कि मशीन को चलाने के लिए जोर लगाना बहुत ज़रूरी है। पूरा जी जान लगा देते हैं, 70-80 किलो जो भी है उसका शरीर का वजन पूरा लगा देते हैं। 7 सेकंड में काम तो हो गया, बट ये देखिए अगले ही ट्राई में सेम बिट, सेम वुड, सेम कॉर्डलेस ड्रिल। ये देखिए, ये उन लोगों को जवाब दिया जा रहा है जो लोग सोचते हैं कि ज़्यादा जोर लगाना बहुत ज़रूरी है फास्ट काम के लिए। 7 सेकंड में पिछला काम हो गया था, इस काम को देखिए कितना स्मूथ जा रहा। ये उन लोगों को जवाब है जो लोग सोचते हैं कि ज़्यादा जोर लगाना बहुत ज़रूरी है। 6 सेकंड में ये काम हो गया, 1 सेकंड सेव हो गया, मशीन पे भी लोड नहीं पड़ा, एकदम स्मूथ। लाइक